हाय वेलकम बैक टू एफएसए एंटरटेनमेंट। इमरान भाई के साथ हूँ एट जेडी गोट फार्म। अस्सलाम वालेकुम इमरान भाई। इमरान भाई वी आर कंटिन्यूइंग विद जेडी गॉट टैलेंट और ये हमारा नेक्स्ट कंटेस्टेंट है जी। कंटेस्टेंट बताने से पहले जैसे हर वीडियो में इट हैज़ बिकम कस्टमरी, क्योंकि ऑडियंस के लिए बहुत कुछ है हमारे तरफ से। आप बताइए ये जो बकरा है आपके हिसाब से, मैं सब्सक्राइबर्स को बोल रहा हूँ, कमेंट कीजिए आपको लगता है ये नंबर 1 पोजीशन पे रहेगा, नंबर 2 या नंबर 3 या अनप्लेस। फर्स्ट प्राइज़ विनर 10,000 रुपीज़, सेकेंड प्राइज़ 5,000, थर्ड प्राइज़ 3,000। और अगर आपकी जो चॉइस है वो हमारी जूरी के साथ मैच करती है देन यू विल स्टैंड टू विन द प्राइज़। इमरान भाई किसका बकरा है? ये हमारे साहब है, आदिल भाई है, ये गल्फ में है। ओके। ये उनका बकरा है फात भाई। ओके। इनके मेरे पास लास्ट ईयर भी जो आपने बरबरे देखे थे, काफी कुछ एक साथ झुंड में निकले थे, जो निकला था वो आदिल जी भाई का था। ये आदिल भाई के थे। ये बार भी इनका एक बकरा ये है, एक आसिफ भाई एसटीडी के यहाँ से जो बोर आया है अफ्रीकन बोर, वो इनका है। एक बरबरा बहुत अच्छी तैयारी पे इनका खस्सी है। ओके। तो ये इनका बकरा है फात भाई। ओके माशाल्लाह, बहुत अच्छी चीज़ है। नाम क्या है इमरान भाई? इसका नाम रखा गया है चीता। चीता जी। इमरान भाई बहुत सारे ऐसे पैटर्न के बकरे इस बार निकल रहे हैं हमारे जी पास। जी जी जी। हालांकि ये कम थे लास्ट टाइम, एक मस्तानी की था मेरे ख्याल से जी। अभी ये बार हाजी भी है, मस्तान भी है। अच्छा। हाजी मस्तान दोनों है और दोनों वैसे ही चितले है, दोनों चितले जी। और ऐसे चितले मतलब जो अभी शिमले का आपने देखे वैसे और 3-4 चितले हैं इंशाल्लाह। वो भी मैं निकाल के बताऊंगा। ये कितने किलो पे इमरान भाई? ये भी 100 प्लस है? नहीं फात भाई, ये 97 के करीब है। ओके। तो क्योंकि हमने शुरुआत में बोले अप्रोक्सीमेटली 100-112 के आ रहे, लेकिन ये बकरा जो है जी नहीं, जो हमने लिया है फैक्ट है वो फैक्ट है ना। जबरदस्ती में यहाँ पे बोल डालूं कि 105 का 107 का नहीं, 97 किलो का बकरा है वो। माशाल्लाह बहुत खूबसूरत बकरा है जी। और फात भाई ये बकरे के देखो आप आगे घुटना देखोगे ना, आगे घुटना, इसको थोड़े घुटने में प्रॉब्लम हुआ था, लेकिन ये अभी ठीक हो गया है, समझे। स्वेलिंग जैसी है इमरान। हाँ थोड़ा उसने प्रॉब्लम हुआ था उसको, अभी वो ठीक हो गया है। अभी इसको एक हल्का थोड़ा सी सूजन है, हल्की सी। ओके। वो देखो वो लैग है ना फात भाई, ये देखो ये जो लैग है ना बराबर, इसमें हल्की सी उसने सूजन किया था। ओके। समझे ना। तो बकरे की पेटी वेटी खोला हुआ है, बकरा बहुत अच्छा है, बहुत खूबसूरत बकरा है फात भाई। ओके। और ये बकरा चैलेंजिंग है फात भाई। उन्होंने किसी की जगह पे रखे थे और मेरे को बोले कि भाई मैं कहीं रखा था और मेरे को नहीं समझ में आया तो मैं आपके पास भेज रहा हूँ। तो मैंने पूछा भी नहीं। रिजल्ट कितने किलो पे आया था ये बकरा? ये मेरे पास कुछ 54-55 किलो पे बकरा आया था कुछ। तो माशाल्लाह 40 किलो से भी ज़्यादा ऊपर गेन जी। 55-50 वही वेट पे आया था ये बकरा। बहुत अच्छा है, बहुत खूबसूरत है। इमरान भाई के नहलाए नहीं इमरान भाई ये बकरे को? जी सुबह नहलाए थे, ये अभी हो गया इतना पेशाब करके। आज सुबह इसको नहलाए थे ना हमने। जी जी इमरान भाई ये फिर भी ऐसा हो गया है। फात भाई थोड़ा गरम बकरा भी है, देखो मस्ती करता है फात भाई, समझे। अभी आप खुद देख रहे हो कि उछल कूद वाला बकरा है और दूसरे थोड़े बहुत ज़्यादा हैवी हो गए हैं तो उनकी उछल कूद कम हो गई है। इमरान भाई आज जितने शूट किए आपको कौन सा बकरा पसंद आया? मेरे को सब बकरे पसंद आए। कौन सा बकरा पसंद आया सबसे ज़्यादा? आपके बच्चों को इमरान भाई कौन सा पसंद आएगा? क्योंकि लास्ट टाइम आपके बच्चे अल्तुगुल के दीवाने थे जी। ये टाइम आपको क्या लगता है? वो बाजू में बैठा है, उससे आप पूछ लो उसको क्या चाहिए, पूछ लो, वो बताएगा उसको क्या चाहिए। सियाम कौन सा पसंद आया आज के शूट में? हाँ नहीं आज के शूट में नहीं, कौन सी ब्रीड पसंद है? नहीं ब्रीड नहीं, कौन सी आज जो शूट किए हैं जी, कौन सा तुम्हारे को लगता है बहुत इंटरेस्टिंग है दिखने में? बॉस पसंद आया। आई थिंक इमरान भाई फरी बकरे जो है ना वो बच्चों को बहुत पसंद आते हैं। बॉस इतना फरी नहीं है बट उसमें वो जो छाती पे वो जो उसने वो बनावट में वैसा है कि उसको हर कोई पसंद करेगा ही करेगा फात भाई। अगर ये वीडियो पहले आ गई, बॉस की बाद में आ गई, तो लोग बॉस का इंतजार करेंगे कि वाकई में बॉस बना हुआ है। बॉस की वैसी फिटिंग आई हुई है कि बॉस लोगों को पसंद आना ही आना है। ये बकरा देखो, तुम्हारे को बताता है कि बकरा क्या चीज। माशाल्लाह अभी भी बहुत अच्छा है इमरान भाई। वंस अगेन विल कीप इट शॉर्ट एंड सिंपल, वी गोना मेक 2 more videos. थैंक यू सो मच इमरान भाई, थैंक यू।